दोस्तों इनसे मिले, इनका नाम टॉम है और इनके बारे में अजीब बात ये है कि ये कुत्ते की तरह रहना पसंद करते हैं। और मैं आपको बता दूं कि टॉम कुत्ते की तरह दिखने के लिए हमेशा कुत्ते की तरह ही एक सिली हुई ड्रेस पहनते हैं। और ये सिर्फ कुत्ते की तरह दिखने की कोशिश ही नहीं करते बल्कि कुत्ते की तरह चलते और खाते भी है। यानी कि तू चाहता है कि मैं तेरे यहाँ कुत्ता बनकर रहूं? तू कहे तो भौंकूं, तू कहे तो काटूं, ऐसा ही समझो। और ये भाई साहब इसे अपना शौक समझते हैं। भाई एक तरफ पूरी दुनिया कुत्ते को पालने का शौक रखती है, लेकिन ये इंसान खुद ही कुत्ता बनने का शौक रखता है। अमेजिंग। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और हाँ, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।